अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जो कि हमारे सिद्दीक गोट फार्म पे इम्तियाज़ भाई, रशीद भाई और शाहरुख भाई आए हुए हैं। अस्सलाम वालेकुम इम्तियाज़ भाई। वालेकुम सलाम भाई। आपको कैसा लगा हमारा सेटअप? बहुत माशाल्लाह है भाई, एक नंबर। अंबड़ में हमारे कमरे से छुपे हुए थे अभी तक, माशाल्लाह बहुत एक नंबर क्वालिटी। आप जो कि हमारे से जो कि सीनियर है, तो आप कुछ कमी ऐसा हमारे फॉर्म में कुछ कमी लगी होंगी तो बोलिए बिल्कुल। माशाल्लाह एक नंबर चीज़ है भाई, पूरे एक से एक नगीने, बहुत माशाल्लाह है। हम लोग रशीद भाई भी आए हुए हैं। हाँ रशीद भाई हमारे। रशीद भाई, आपको कैसा लगा सेटअप? अच्छा माशाल्लाह एकदम बढ़िया माल है, एकदम लाइन का माल है। अच्छा ब्रांड है। अच्छा मत बोलो, कुछ कमी होंगी। नहीं कुछ भी माशाल्लाह एकदम ब्रांड है। सेटअप भी अच्छा है, केजा अच्छे है, हाँ ब्रीडर अच्छा है। हाँ, ब्रीडर तो अभी अपने पास खिलजी वो है। रेगुलर फीमेल है, अब नासिब अच्छे बना रहे बड़े फ्रेम के, जो औरंगाबाद में मतलब गिने चुने लोगों का है। ये तो अभी अपन ने सेटअप न्यू बनाए केज, हो पहले डायरेक्ट ओपन था। अच्छे अपने तबरेज जी। में माशाल्लाह उभरते सितारे हैं। जैसे अनुभवी जो लोग हैं उनको देख देख के सीख रहे हैं अपन पहले से। अच्छा माल है अंबड़ माशाल्लाह। के अंदर तो शौक नहीं था, मतलब इंटरेस्ट था। तो अपन सही हकीकत बता रहा मैं कि औरंगाबाद आना जाना देखना, केस कैसे रहते, जानवर कैसे रहते, क्वालिटी किसको बोलते, कौन से मेल से कौन सी फीमेल लगाने के बाद क्या रिजल्ट आता है, ये सब औरंगाबाद से अपने को सीखने को मिला। हमारे पास तो शौक नहीं है अभी। नहीं बढ़ जाएंगे अरे बढ़ रहा है इंशाल्लाह, लोग ये सेटअप देखने के बाद तो बहुत बढ़ेगा लोग। आ रहे जो भी लोग अंबड़ के आ रहे हाँ। देख रहे और रात को लोग आके देखते ना, जी। तो उनको कैसे अंबड़ के अंदर प्रॉपर होने के बाद उनको अपने पूछते हो भाई कितना खर्चा आया, क्या हुआ, बकरी कहाँ मिलती, कैसी मिलती, तो एक आसानी होती इससे। अब हर आदमी औरंगाबाद जाके टच हो सकता ना। नहीं हमको भी आजू बाजू किसी का फोन आया तो हम वही बोलते हुए है वहाँ पे तबरेज भाई है, करो कांटेक्ट। माशाल्लाह बहुत अच्छे जानवर ही बहुत पसंद आया। चलाओ सेटअप देखो। अच्छा माशाल्लाह। ये भी रिजल्ट आया हुआ है खिलजी का। आओ रिजल्ट आया। और राशिद हाँ एकदम माशाल्लाह है। क्या रहा है यार? अच्छा एकदम बच्चे एकदम प्योर पेंसिल के अंदर है। तो मार्केट में तो घर बैठे लोगों की वो क्वालिटी का माल है भाई। बहुत अच्छी क्वालिटी माशाल्लाह। ये अपना ब्रीडर है खिलजी। ये राशिद भैया को पीछे पूरा नहीं मिले। और नहीं बहुत माशाल्लाह वो फीमेल जो बनाए ना आपने बनी ना आपका, ये फीमेल में और फर्क है। ये अपर ऊपर वाली ये अपनी साइड में मालूम। इसके जो कान है ना उसके मुकाबले में बेहतर। इसके 8 अपने पास हो गए, उनके पास यही इसको जो कच्चे केले आते हैं तो सुबह वो आते हैं ना, कच्चे केले की कतर में आधा किलो खिला कर बकरी हमेशा मरे दम तक कड़क रहेंगे तो माशाल्लाह। हरे की हाँ कतरा नहीं आती उसमें ना तो बकरी का पत्ता खिलाते हो। नहीं, वो उसकी कतरन में बहुत तासीर है। केले के नहीं केले मौज ही रहते कच्चे रहते हैं, काट पत्ते के अंदर पानी आता है। हम जैसे 7 महीने का बच्चा है, 7 से 8 महीने का। माशाल्लाह बच्चे बटन दबाने दर्द करिए अब मत दबाओ।